के इस खामोश और सरमई पहर में, जब पूरी दुनिया नींद की गहरी आगोश में सो जाती है, तू मेरे कमरे का अंधेरा तेरी यादों के गिनत रोशन चरागों से जगमगा उठता है। मैं जब भी खिड़की के पास जाकर सर्द हवा के झोंकों को अपने रुखसार पर महसूस करता हूँ, तो यूं लगता है जैसे तूने धेरे से मेरी तरफ कदम बढ़ाया हो और मेरी जुल्फों को छूकर गुजरा हो। लेकिन जैसे ही मैं पलट कर देखता हूँ, वहाँ सिर्फ खाली दीवारें, अदास साए और तेरी गैर मौजूदगी का बोझल सुनाता है, मेरा इस्तकबाल करता है। मोहब्बत का ये इम्तिहान भी कितना अजीब और तकलीफदा है कि इंसान जिस्मानी दूर पर तो सांस ले रहा होता है, लेकिन इसकी रूह किसी गुजरे हुए वक्त की राहों में कहीं भटक कर रह जाती है। मैंने तेरे जाने के बाद हजारों बार इस दिल को समझाया, इसे दुनिया के कामों में इल्झाने की कोशिश की, पर ये नादान और ज़दी दिल किसी दलील को सुनने या मानने पर तैयार ही नहीं होता। तुमसे जुड़े वो तमाम हसीन लम्हा, वो घंटों फोन पर की जाने वाली मासूम बातें, वो बात बात पर रूठना, और फिर खुद ही मान जाना, अब बस मेरी बंद आँखों के सामने एक धुंधली तस्वीर की तरह घूमता रहता है। मैंने एक सर तन्हाई की इन तवील लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि आखिर मोहब्बत करने वालों की किस्मत में हमेशा हिजर और तड़प ही क्यों लिखी जाती है। जो इंसान हमारी बेरंग और अदा से जिंदगी में रोशनी का आफताब बनकर आता है, वही आखिर में इतनी तारीकी और वीरानी क्यों छोड़ जाता है। पर फिर दिल के नहा खाने से एक धीमी सी आवाज आती है कि शायद सच्ची और पाकीज़ा मोहब्बत की पहचान ही यही है कि वो इंसान के जुदा हो जाने के बाद भी इसके वजूद और इसकी सांसों का हिस्सा बनी रहती है। मैंने तेरे दिए हुए हर एक जख्म को, हर एक आंसू को एक इनमोल मोती की तरह अपने दिल में संभाल कर रखा है। लोग समझते हैं कि मैं इस दुनिया में अकेला और बेयारो मददगार हूँ, पर इन्हीं क्या खबर के मेरे पास तो तेरी यादों, तेरे वादों और तेरे लम्स का एक पूरा जहां आबाद है, जिसमें सिर्फ तुम हो, तुम्हारी वफादारी है और मेरी सच्ची चाहत है। शहर की इन जगमगाती चमकती और मसरूफ सड़कों पर जब मैं शाम के वक्त अकेला चलता हूँ, तो हवा का हर झोंका मुझे तेरी ही खुशबू की याद दिलाता है। मुझे वो दिन याद आते हैं जब हम घंटों साथ चलते
वो ख्वाब अगरचे हाला और तकदीर की तेज लहरों के सामने रेत के महल की तरह बिखर कर मिट्टी में मिल गए, लेकिन इनकी खूबसूरती और इनका सहर आज थी। मेरे दिल में वैसे ही जिंदा है। मैंने तेरे बाद अपनी जिंदगी को एक खामोश गहरे और बलोस समंदर की तरह बना लिया है, जिसकी सतह पर तो मुकम्मल सुकून और खामोशी नजर आती है, पर इसके तह में दर्द, तड़प और हिजर का एक जबरदस्त तूफान छुपा हुआ है। जिंदगानी के इस कठिन पथरीले और दुश्वार रास्ते पर अब अकेले कदम बढ़ाना ही मेरा मुकद्दर बन चुका है। मैं रोज अपने इस जज्बाती दिल के हाथों मजबूर होकर माजी की इन हसीन राहों की तरफ लूटता हूँ, जो मुझे अंदर ही अंदर दीमक की तरह चाट रही है। काश कि तुमने मुझे यूं अधूरों और बयारों मददगार न छोड़ा होता, काश तुमने सच्ची और बेगर्ज मोहब्बत की थोड़े से खलूस के साथ कदर की होती। लेकिन जैसे ही मैं पलट कर देखता हूँ, वहाँ सिर्फ खाली दीवारी अदा से साए। लेकिन जैसे ही मैं पलट कर देखता हूँ, वहाँ सिर्फ खाली दीवारी अदा से साए। तेरी गैर मौजूदगी का बोझल सुनाता ही मेरा इस्तकबाल करता है। मोहब्बत का ये इम्तिहान भी कितना अजीब और तकलीफ है। ये इंसान जिस्मानी तौर पर तो रात के इस खामोश और सरमई पहर में, जब पूरी दुनिया नींद की गहरी आगोश में सो जाती है, तो मेरे कमरे का अंधेरा तेरी यादों के गिनत रोशन चिरागों से जगमगा उठता है। मैं जब भी खिड़की के पास जाकर सर्द हुआ के झूठों को अपने रुखसार पर महसूस करता हूँ, तो यूं लगता है जैसे तूने धीरे से मेरी तरफ कदम बढ़ाया हो और मेरी जुल्फों को छूकर गुजरा हो। लेकिन जैसे ही मैं पलट कर देखता हूँ, वहाँ सिर्फ खाली दीवारें अदास साए और तेरी गैर मौजूदगी का बोझल सुनाटा ही मेरा इस्तकबाल करता है। मोहब्बत का ये इम्तिहान भी कितना अजीब और तकलीफदा है कि इंसान जिस्मानी दूर पर तो सांस ले रहा होता है, लेकिन इसकी रूह किसी गुजरे हुए वक्त की राहों में कहीं भटक कर रह जाती है। मैंने तेरे जाने के बाद हजारों बार इस दिल को समझाया, इसे दुनिया के कामों में इल्झाने की कोशिश की, पर ये नादान और जिद्दी दिल किसी दिली
जाने वाली मासूम बातें, वो बात बात पर रूठना, और फिर खुद ही मान जाना। अब बस मेरी बंद आंखों के सामने एक धुंधली तस्वीर की तरह घूमता रहता है। मैंने एक सर तन्हाई के इन तवील लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि आखिर मोहब्बत करने वालों की किस्मत में हमेशा हिजर और तड़प ही क्यों लिखी जाती है। जो इंसान हमारी बेरंग और दास जिंदगी में रोशनी का आफताब बनकर आता है, वही आखिर में इतनी तारीकी और वीरानी क्यों छोड़ जाता है। पर फिर दिल के नहा खाने से एक धीमी सी आवाज आती है कि शायद सच्ची और पाकीज़ा मोहब्बत की पहचान ही यही है कि वो इंसान के जुदा हो जाने के बाद भी इसके वजूद और इसकी सांसों का हिसाब बनी रहती है। मैंने तेरे दिए हुए हर एक जख्म को, हर एक आंसू को एक अनमोल मोती की तरह अपने दिल में संभाल कर रखा है। लोग समझते हैं कि मैं इस दुनिया में अकेला और बेयारो मददगार हूँ, पर इन्हें क्या खबर के मेरे पास तो तेरी यादों, तेरे वादों और तेरे लम्स का एक पूरा जहां आबाद है, जिसमें सिर्फ तुम हो, तुम्हारी वफादारी है और मेरी सच्ची चाहत है। शहर की इन जगमगाती चमकती और मसरूफ सड़कों पर जब निशाम के वक्त अकेला चलता हूँ, तू हुआ का हर झोंका मुझे तेरी ही खुशबू की याद दिलाता है। मुझे वो पुराने दिन याद आते हैं जब हम घंटों साथ चलते हुए कभी थकन महसूस नहीं करते थे। किस तरह हम अपने छोटे छोटे पाकीज़ा और खूबसूरत ख्वाबों की दुनिया बनाया करते थे, जिसमें सिर्फ प्यार, खलूस इज्जत और सच्चाई का राज था। वो ख्वाब अगरचे हालात और तकदीर की तीस लहरों के सामने रख के महल की तरह बिखर कर मिट्टी में मिल गए, लेकिन इनकी खूबसूरती और इनका सहर आज भी मेरे दिल में वैसे ही जिंदा है। मैंने तेरे बाद अपनी जिंदगी को एक खामोश गहरे और बेलोस समंदर की तरह बना लिया है, जिसकी सतह पर तो मुकम्मल सुकून और खामोशी नजर आती है, पर इसकी तहमीकत तड़प और हिजर का एक जबरदस्त तूफान छुपा हुआ है। जिंदगानी के इस कठिन पत्थरीले और दुश्वार रास्ते पर अब अकेले कदम बढ़ाना ही मेरा मुक्तर बन चुका है। मैं रोज अपने इस जज्बा के दिल के हाथों में मजबूर होकर माजी की इन हंसी राहों की तरफ लौटता हूँ, जो मुझे अंदर ही अंदर दीमक की तरह चाहत रही है। काश के तुमने मुझे यूं अधूरा और बेयारो मददगार न छोड़ा होता, काश तुमने इस सच्ची और गरज मोहब्बत की थोड़े से खलूस के साथ कदर की होती। लेकिन जैसे ही मैं पलक कर देखता हूँ वहाँ से आफताब थे जो एक बार गुरूब हुआ तो फिर कभी तुलू न हो सका। मैं अब इस तारीकी और सन्नाटे का आदी हो चुका हूँ, यही अंधेरा कब मेरा
रात के इस खामोश और सरमई पहर में, जब पूरी दुनिया नींद की गहरी आगोश में सो जाती है, तो मेरे कमरे का अंधेरा तेरी यादों के गिनत रोशन चिरागों से जगमगा उठता है। मैं जब भी खिड़की के पास जाकर सर्द हुआ के झूठों को अपने रुखसार पर महसूस करता हूँ, तो यूं लगता है जैसे तूने धीरे से मेरी तरफ कदम बढ़ाया हो और मेरी जुल्फों को छूकर गुजरा हो। लेकिन जैसे ही मैं पलट कर देखता हूँ, वहाँ सिर्फ खाली दीवारें, अदास साए और तेरे गैर मौजूदगी का बोझल सुनाटा ही मेरा इस्तकबाल करता है। मोहब्बत का ये इम्तिहान भी कितना अजीब और तकलीफ दा है कि इंसान जिस्मानी दूर पर तो सांस ले रहा होता है, लेकिन इसकी रूह किसी गुजरे हुए वक्त की राहों में कहीं भटक कर रह जाती है। मैंने तेरे जाने के बाद हजारों बार इस दिल को समझाया, इसे दुनिया के कामों में इल्झाने की कोशिश की, पर ये नादान अर्ज़ दी दिल किसी दलील को सुनने या मानने पर तैयार ही नहीं होता। तुमसे जड़े वो तमाम हंसे लम्हा, वो घंटों फोन पर की जाने वाली मासूम बातें, वो बात बात पर रूठना और फिर खुद ही मान जाना अब बस मेरी बंद आंखों के सामने एक धुंधली तस्वीर की तरह घूमता रहता है। मैंने एक सर तन्हाई के इन तवील लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि आखिर मोहब्बत करने वालों की किस्मत में हमेशा हिजर और तड़प ही क्यों लिखी जाती है। जो इंसान हमारी बेरंग और दास जिंदगी में रोशनी का आफताब बनकर आता है, वही आखिर में इतनी तारीकी और वीरानी क्यों छोड़ जाता है। पर फिर दिल के नहा खाने से एक धीमी सी आवाज आती है कि शायद सच्ची और पाकीज़ा मोहब्बत की पहचान ही यही है कि वो इंसान के जुदा हो जाने के बाद भी इसके वजूद और इसकी सांसों का हिस्सा बनी रहती है। मैंने तेरे दिए हुए हर एक जख्म को, हर एक आंसू को एक अनमोल मोती की तरह अपने दिल में संभाल कर रखा है। लोग समझते हैं कि मैं इस दुनिया में अकेला और बेयारो मददगार हूँ, पर इन्हें क्या खबर के मेरे पास तो तेरी यादों, तेरे वादों और तेरे लम्स का एक पूरा जहां आबाद है, जिसमें सिर्फ तुम हो, तुम्हारी वफादारी है और मेरी सच्ची चाहत है। शहर की इन जगमगाती चमकती और मसरूफ सड़कों पर जब निशाम के वक्त अकेला चलता हूँ, तू
हवा का हर झोंका मुझे तेरी ही खुशबू की याद दिलाता है। मुझे वो पुराने दिन याद आते हैं जब हम घंटों साथ चलते हुए कभी थकन महसूस नहीं करते थे। किस तरह हम अपने छोटे छोटे पाकीज़ा और खूबसूरत ख्वाबों की दुनिया बनाया करते थे, जिसमें सिर्फ प्यार, खलूस इज्जत और सच्चाई का राज था। वो ख्वाब अगरचे हालात और तकदीर की तीस लहरों के सामने सामने रेत के महल की तरह बिखर कर मिट्टी में मिल गए, लेकिन इनकी खूबसूरती और इनका सहर आज भी मेरे दिल में वैसे ही जिंदा है। मैंने तेरे बाद अपनी जिंदगी को एक खामोश गहरे और बेलोस समंदर की तरह बना लिया है, जिसकी सतह पर तो मुकम्मल सुकून और खामोशी नजर आती है, पर इसकी तहमी गर्द तड़प और हिजर का एक जबरदस्त तूफान छुपा हुआ है। जिंदगानी के इस कठिन पत्थरीले और दुश्वार रास्ते पर अब अकेले कदम बढ़ाना ही मेरा मुक्तर बन चुका है। मैं रोज अपने इस जज्बा के दिल के हाथों में मजबूर होकर माजी की इन हंसी राहों की तरफ लौटता हूँ, जो मुझे अंदर ही अंदर दीमक की तरह चाहती रही है। काश के तुमने मुझे यूं अधूरा और बेयारो मददगार मैं छोड़ा होता, काश तुमने इस सच्ची और गर्ज मोहब्बत की थोड़े से खलूस के साथ कदर की होती। लेकिन जैसे ही मैं पलक कर देखता हूँ वहाँ से मैं आफताब थे जो एक बार गुरूब हुआ तो फिर कभी तुलू न हो सका, मैं अब इस तारीकी और सन्नाटे का आदी हो चुका हूँ। यही अंधेरा कब मेरा वाहिद हम सफर है पार, यही मेरी आखिरी मंजिल भी है। मैं हर शाम साहिल के किनारे जाकर रात के इस खामोश और सरमई पहर में, जब पूरी दुनिया नींद की गहरी आगोश में सो जाती है, तो मेरे कमरे का अंधेरा तेरी यादों के गिनत रोशन चिरागों से जगमगा उठता है। मैं जब भी खिड़की के पास जाकर सर्द हुआ के झूठों को अपने रुखसार पर महसूस करता हूँ, तो यूं लगता है जैसे तूने धीरे से मेरी तरफ कदम बढ़ाया हो और मेरी जुल्फों को छूकर गुजरा हो। लेकिन जैसे ही मैं पलट कर देखता हूँ, वहाँ सिर्फ खाली दीवारें, अदास साए और तेरे गैर मौजूदगी का बोझल सुनाटा ही मेरा इस्तकबाल करता है। मोहब्बत का ये इम्तिहान भी कितना अजीब और तकलीफ दा है कि इंसान जिस्मानी दूर पर तो सांस ले रहा होता है,
कहीं भटक कर रह जाती है। मैंने तेरी जाने के बाद हजारों बार इस दिल को समझाया, इससे दुनिया के कामों में इलझाने की कोशिश की, पर ये नादान अर्ज़ दी। दिल किसी दलील को सुनने या मानने पर तैयार ही नहीं होता। तुमसे जड़े वो तमाम हंसे लम्हा, वो घंटों फोन पर की जाने वाली मासूम बातें, वो बात बात पर रूठना, और फिर खुद ही मान जाना। अब बस मेरी बंद आंखों के सामने एक धुंधली तस्वीर की तरह घूमता रहता है। मैंने एक सर तन्हाई के इन तवील लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि आखिर मोहब्बत करने वालों की किस्मत में हमेशा हिजर और तड़प ही क्यों लिखी जाती है। जो इंसान हमारी बेरंग और दास जिंदगी में रोशनी का आफताब बनकर आता है, वही आखिर में इतनी तारीकी और वीरानी क्यों छोड़ जाता है। पर फिर दिल के नहा खाने से एक धीमी सी आवाज आती है कि शायद सच्ची और पाकीज़ा मोहब्बत की पहचान ही यही है कि वो इंसान के जुदा हो जाने के बाद भी इसके वजूद और इसकी सांसों का हिस्सा बनी रहती है। मैंने तेरे दिए हुए हर एक जख्म को, हर एक आंसू को एक अनमोल मोती की तरह अपने दिल में संभाल कर रखा है। लोग समझते हैं कि मैं इस दुनिया में अकेला और बेयारो मददगार हूँ, पर उन्हें क्या खबर के मेरे पास तो तेरी यादों, तेरे वादों और तेरे लम्स का एक पूरा जहां आबाद है, जिसमें सिर्फ तुम हो, तुम्हारी वफादारी है और मेरी सच्ची चाहत है। शहर की इन जगमगाती चमकती और मसरूफ सड़कों पर जब निशाम के वक्त अकेला चलता हूँ, तू हुआ का हर झोंका मुझे तेरी ही खुशबू की याद दिलाता है। मुझे वो पुराने दिन याद आते हैं जब हम घंटों साथ चलते हुए कभी थकन महसूस नहीं करते थे। किस तरह हम अपने छोटे छोटे पाकीज़ा और खूबसूरत ख्वाबों की दुनिया बनाया करते थे, जिसमें सिर्फ प्यार, खलूस इज्जत और सच्चाई का राज था। वो अगरचे हालात और तकदीर की तीस लहरों के सामने सामने रेत के महल की तरह बिखर कर मिट्टी में मिल गए, लेकिन इनकी खूबसूरती और इनका सहर आज भी मेरे दिल में वैसे ही जिंदा है। मैंने तेरे बाद अपनी जिंदगी को एक खामोश गहरे और बेलोस समंदर की तरह बना लिया है, जिसकी सतह पर तो मुकम्मल सुकून और खामोशी नजर आती है, पर इसकी तह में गर्द तड़प और हिजर का एक जबरदस्त तूफान छुपा हुआ है। जिंदगानी के इस कठिन पत्थरीले और दुश्वार रास्ते पर अब अकेले कदम बढ़ाना ही मेरा मुक्तर बन चुका है। मैं रोज अपने इस जज्बा के दिल के हाथों में मजबूर होकर माजी की इन हंसी राहों की तरफ लौटता हूँ, जो मुझे अंदर ही अंदर दीमक की तरह चाट रही है। काश के तुमने मुझे यूं अधूरा और बेयारो मददगार
और बेगर्ज मोहब्बत की थोड़े से खलूस के साथ कदर की होती। लेकिन जैसे ही मैं पलक कर देखता हूँ वहाँ सन आफताब थे जो एक बार गुरूब हुआ तो फिर कभी तुलू न हो सका। मैं अब इस तारीकी और सन्नाटे का आदी हो चुका हूँ। यही अंधेरा कब मेरा वाहिद हम सफर है पार, यही